देखो, क्रॉलिंग बेबी, क्रॉलिंग बेबी। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करें टॉय की। पहले मैं आपको इसका डब्बा दिखा देती हूँ पूरा। ये फास्ट में दिखाया था, स्लोली दिखाती हूँ। चलो अब हम इसको खोलने की जगह ढूंढते हैं। ये खोलने की जगह, ये देखो मेरा हाथ जा रहा है। ये देखो पैकेट आया, पैकेट आया। पैकेट में ये कैसा लग रहा है? सही नहीं। अब दिखाते हैं आपको। अब सही लग रहा है, शाइन कर रहा है। यस। अब मैं आपको पूरी तरफ से दिखाती हूँ। साइड, बैक, साइड, फ्रंट। अब हम इसमें सेल्स डालते हैं। यहाँ से खुलेगा, लेकिन देख सकते हो आप, ये पेज है। चलो हम इसको खोलते हैं। देखो मैंने इसका पेज निकाल चुकी हूँ। अब मैं इसका क्या करती हूँ, ढक्कन ओपन करती हूँ। ये खुल गया ढक्कन। अब काउंट करते हैं इसमें कितने सेल्स डालने हैं। 1 2 3 सेल्स। और ये आ गए हमारे पास 3 सेल्स। इधर ऐसे, इधर ऐसे, और इधर ऐसे। अब ढक्कन लगाते हैं हम इसका। ये ऐसे, ये देखो, ये रहा बटन इसका ऑन करने का और बंद करने का। ये रोता भी
बंद कर देते हैं। चलो फ्रेंड्स, आपको मजा आया ये क्रॉलिंग बेबी के साथ? अगर आया तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना